ये लाइंस उन डॉग पेरेंट्स के लिए जो अपने डॉग के साथ उनकी हर चीज़ एंजॉय करते हैं। तेरा जब मन करेगा मैं वॉक पे ले जाऊंगा, तू आगे आगे चलना मैं पीछे पीछे आऊँगा। तू उल्टे सीधे कारनामे जब जब करेगा, तेरे इन्हीं कारनामों को फ़ोन गैलरी में सजाऊंगा। तेरे सारे नखरों का जिम्मा मैं उठाऊंगा, सिर्फ खाना पीना नहीं संग खिलौने भी दिलाऊंगा। और एक तू ही तो मेरा डॉगा है यारा, तुझे खुश देख थोड़ा मैं भी मुस्कुराऊंगा।